अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक होंगे। मैं आज बना रही हूँ आलू की कढ़ाई। चिकन की कढ़ाई तो सबने खाई होगी, और आलू की कढ़ाई मैं आज बना रही हूँ न्यू स्टाइल में। इसके लिए हमें चाहिए ये कनौर क्यूब्स, 1 अदद ज़ीरा, हरी मिर्ची 8 से 10, टमाटर 4 अदद, और आलू ये मैंने इतने मोटे स्लाइस में काटने हैं। 4 से 5 अदद आलू। इसको धोकर अच्छी तरह इसका स्टार्च निकाल देना। देखा, अभी ये साफ़ बिल्कुल पानी है, इस तरह होना चाहिए। इसको मैंने पानी में थोड़ा सा नमक डाल के डिप करके रखा हुआ। अभी हमने एक कढ़ाई ले ली है हंडिया, उसमें हम डालेंगे ऑयल। तकरीबन 1 कप के करीब हम ऑयल डालेंगे इसमें। और ऑयल को हम करेंगे गर्म। अच्छी तरह गर्म करने के बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी ये देखें जी, आलू को फ्राई करते हुए तकरीबन 15 मिनट हो गए हैं। तो ये आलू अब मैं इसमें कनौर क्यूब्स ऐड करूँगी। वीडियो बड़ी मेहनत से बनाई जाती है, इसलिए लाइव तो बनता है। अभी ये कनौर क्यूब्स हम पानी इसमें बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। अभी ये तकरीबन 4 अदद चॉप किए हुए टमाटर हैं, ये ऐड करूँगी इसमें। टमाटरों के पानी में ये आलू उबाल थोड़ी सी अभी हम मसाले इसमें ऐड करेंगे। 1 छोटा चम्मच ये वाला नमक का, आधा चम्मच लाल मिर्च, बड़ा मिर्च, आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधे से थोड़ा सा कम हल्दी का चम्मच, 1
सूखा धनिया और कश्मीरी लाल मिर्च, तो हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चिली गार्लिक सॉस, ये 2 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून और हरी मिर्ची। अभी देखें आलू हमारे अच्छे से आलू की कढ़ाई बन रही है। बाद लोग जो है बच्चे चिकन नहीं खाते, जो उनके लिए ये बेस्ट रेसिपी है आलू की कढ़ाई। ऐसे ही बनती है जैसे चिकन हो, कभी ट्राई कीजिएगा। ये देखें जी अभी बन रही है। अब हम इसमें तकरीबन 1 टीस्पून के बराबर डालेंगे सोया सॉस। इसकी वजह से हमारे आलू जो है घुलेंगे नहीं, सही निखरे निखरे खड़े खड़े से बनेंगे। अब हम ये सब मसाले अब इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के एकदम से सारे ऐड करेंगे। ये देखें जी अभी हमारी कढ़ाई जो है रेडी हो गई है। अभी हम ये चिली गार्लिक सॉस थोड़ी सी ऐड करेंगे, 1 चम्मच के बराबर। पहले आलू ज़्यादा थे ना, तो ऑयल इतना फील नहीं हो रहा था। अभी देखें इसकी ग्रेवी भी बहुत ही बन गई है, इसमें पानी भी नहीं ऐड किया। अभी थोड़ा सा पानी इसका खुश्क होगा, हम इसमें डालते हैं अभी साथ आप ये जो सॉस ऊपर भी डाल के खा सकते हैं।